Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. तो भाई देख रहे हैं, ये है फुल टेम्परेचर सेंसर की कपलर में लगा ये ओरिंग देख सकते हैं किस तरह से कट गया है, ख़राब हो गया है। मतलब इसका जो साइज़ है वो ओवर हो गया है। तो भाई इसका रीज़न ये है कि जो फ्यूल फिल्टर है वो चेंज किया गया होगा, तो उसके संपर्क में आके देख सकते हैं किस तरह से ये ख़राब हो गया ओरिंग। और अगर इस तरह से साइज फूल जाता है डीजल के संपर्क में आके, तो देख सकते हैं प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पाता। अगर जोर ज़बरदस्ती लगा दिया भी जाए तो ये इसका जो टुकड़ा है देख सकते हैं ये टूट रहा है, ये टूट के बीच में फंस जाता है, जिससे प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पाता। और जो स्टार्टिंग टाइम में जो नॉकिंग की प्रॉब्लम होती है वो इसके चलते आती है 100%। क्योंकि जो इस टाइप की जो प्रॉब्लम है अपने को, जो इस टाइप के प्रॉब्लम हैं बहुत सारे हम लोग फेस कर चुके हैं। इसके चलते अपने को मालूम है कि जो स्टार्टिंग टाइम में जो नॉकिंग की जो प्रॉब्लम आती है वो इसी का होता है। खासकर मारुति की गाड़ी में आती है, जैसे कि डिजायर, स्विफ्ट, रिड्ज और बोलेनो वगैरह हो गया स्टार्टिंग टाइम में। तो भाई आप भी फ्यूल फिल्टर चेंज करते टाइम में सावधानी बरतें कि जो कपलर में लगा हुआ ओरिंग है वो डीजल के संपर्क में ना आ पाए, क्योंकि ये जैसे संपर्क में आता है इसका साइज ओवर हो जाता है। देख सकते हैं ये कटने लग जाती है, और जिससे जो कपलर है वो प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पाता सेंसर में, और स्टार्टिंग टाइम में नॉकिंग की जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट करती है। तो मैं आपको बता देता हूँ, एक डिजायर है उसमें किस तरह से नॉकिंग की जो प्रॉब्लम है वो आ रही है। तो इस टाइप के जो नॉकिंग है उसके लिए अपने को स्कैनर की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इस टाइप के जो प्रॉब्लम है बहुत सारे फेस कर चुके हैं हम। तो देख सकते हैं मारुति की स्विफ्ट डिजायर ZDI, इसमें है अजीबोगरीब साउंड स्टार्टिंग के टाइम में। तो देख सकते हैं जैसे हम लोग स्टार्ट करते हैं अजीबोगरीब साउंड आती है। चल तो मार, सेल्फ मार, चल। ये देख सकते हैं बस एक दो बार आवाज़ आती है फिर बंद हो जाती है। चल, ये देख सकते हो दोस्तों अजीबोगरीब साउंड खाली स्टार्टिंग बस में। ये बस स्टार्ट। तो देख सकते हैं अपनी पुरानी वाली कपलर का ओरिंग, देख सकते हैं ये डीजल में, ये डीजल के संपर्क में आके ये फूल गया है, ओवर साइज हो गया है। और ये उसका टुकड़ा, तो दोस्तों ये जो टुकड़ा है छोटे वाली, ये उसके कपलर में फंसा हुआ था, इस कारण वो ठीक से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था। तो भाई आप भी सावधानी बरतें, जब भी आप फ्यूल फिल्टर चेंज करें तो फ्यूल फिल्टर चेंज करते वक्त जो इलेक्ट्रिकल कपलर में लगा हुआ जो ओरिंग है वो डीजल के संपर्क में ना आ पाए। तो देख सकते हैं हमने फ्यूल टेम्परेचर सेंसर की जो कपलर है उसको कनेक्ट हो गया एकदम प्रॉपर। अब हम लोग मारने वाले गड्डी स्टार्ट। जो ये नॉकिंग है स्टार्टिंग के 3 सेकंड में ही होती है, 3 सेकंड नॉकिंग करने के बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। और ये जो प्रॉब्लम है खाली मारुति की जो डीजल गाड़ी है उसमें अधिकतर आती है। अगर कोई भी डीजल इंजन में मारुति की इस तरह से नॉकिंग है तो आप 100% मान के चलें जो फ्यूल फिल्टर के ऊपर लगा हुआ जो फ्यूल टेम्परेचर सेंसर है उसमें की वायरिंग में प्रॉब्लम है, तो फिर प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पाया है। इसके चलते इसमें जो नॉइज़ की प्रॉब्लम है वो क्रिएट हो रही है। तो भाई हम लोग मारते हैं गाड़ी स्टार्ट, देखते हैं सॉर्ट आउट हुआ है कि नहीं प्रॉब्लम। चल भाई मार, स्टार्ट मार। देख सकते हैं दोस्तों कोई समस्या नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो अपनी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गई है। तो देख सकते हैं एक फ्यूल टेम्परेचर सेंसर की कपलर के लूज हो जाने के कारण किस तरह से प्रॉब्लम आ रही थी, किस तरह से अपने को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा था। चल एक बार और बंद कर, तो आपको एक बार और बंद करके दिखा देता हूँ दोस्तों कि आवाज़ जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हो गई है। चल मार एक बार, देख सकते बिल्कुल नॉर्मली स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरह से अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। तो भाई वीडियो में दिया गया जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।